बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ खालिद महमूद और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ब्लॉगर खालिद। मैं इस वक्त मौजूद हूँ जी उस ब्रिज पे जिसको गिरे हुए आज 1 माह हो गया। तो ये पिछले महीने की तकरीबन 26-27 को इफ्तिताह था, जो मेरे गांव को ट्रेन का इफ्तिताह था रावी एक्सप्रेस का। और उसी दिन मैंने प्रोग्राम बनाया था कि मैं जाऊँगा स्टेशन पे और उसके इफ्तिताह में शामिल होऊंगा, उसकी वीडियो बनाऊँगा और उसके साथ सफ़र करूँगा और एंड तक अपने गांव तक सफ़र करूँगा, आपको एक एक स्टेशन दिखाऊँगा, अपनी भी यादें ताज़े करूँगा। लेकिन बदकिस्मती से हादसा हुआ, ये ब्रिज जो है ये गिर गया। और उस वक़्त पाकिस्तान रेलवे ने अनाउंस किया कि 1 माह के लिए जो ट्रेनें हैं, जो ये ट्रैक है, ये जो ऑपरेशन चल रहा है, ये मौखर कर दिया गया है, बंद कर दिया गया है। तो जनाब आज 27 अगस्त है, 1 माह पूरा हो चुका। और आए मैं आपको दिखाता हूँ 1 माह में क्या काम हुआ, क्या नहीं हुआ। उस वक्त मुझे कुछ दोस्तों ने पूछा था कि खालिद भाई ये 1 महीने में बन जाएगी। मैंने कहा अगर ये 6 महीने में बन जाए ना तो मैं समझता हूँ बड़ा काम है। तो आ जाएँ, मैं आपको दिखाता हूँ इस 1 माह में क्या क्या काम हुआ और क्या बाकी है। ये देख ले जनाब, ये उस ब्रिज का झूला बना हुआ है, ठीक है, डेक के ऊपर। और ये 1 माह पहले बना था, अब भी वैसे का वैसा ही है। इसमें क्या काम हुआ थोड़ा सा वो मैं आपको दिखाता हूँ। पहले ये देख लेते हैं, ये एक तारीख लिखी हुई है और ये जो नीचे लाइन है ना, ये है HFL हाई फ्लड लेवल, ठीक है जी। उसके ऊपर तारीख लिखी है 26/7/2026 और आज है 27 अगस्त, 27/8/2026, यानी 1 माह से ऊपर हो चुका। तो जनाब 1 माह के अंदर यहाँ पर क्या काम किया गया वो मैं आपको अभी पलटता हूँ और आपको दिखाता हूँ। पहले ये बता दूँ कि ये वाला जो ट्रैक है ये बड़ा मसरूफ़ ट्रैक है। यहाँ से ट्रेनें जाती हैं जनाब, माड़ी इंडस जाती है, माड़ी इंडस की तरफ जो मियाँ वाली एक्सप्रेस है, जिसे किसी ज़माने में माड़ी कहा जाता था, वो है। मेरे गांव शोरकोट की तरफ जाने वाली ट्रेन है और फैसलाबाद कराची का जो रूट है वो भी यहाँ से चलता है। अगर आप सामने देखेंगे ना तो ये जो आपको दरख्त नज़र आ रहे हैं, और ये जनाब है जी लाहौर से इस्लामाबाद मोटरवे, ठीक है जी, ये वो है। अच्छा जी, उसके बाद आप देखेंगे कि ये कैसे गिरा। ये गिरा था जनाब जो पिछले माह फ्लड आया था डेक में, एक ज़बरदस्त जो है ना वो तूफ़ानी किस्म का फ्लड था, उसमें ये सारे का सारा ब्रिज गिर गया था। चलें जी, मैं आपको पहले कारकर्दगी दिखा दूं। मैंने जो पहली वीडियो बनाई थी ना उसमें मैंने आपको दिखाया था कि एक ट्रेन है, यहाँ पर मैं शुरू में उस ट्रेन को लगाऊंगा। आप देख रहे हैं ये ट्रेन एक आ रही है इस तरफ को और वो लेके आई है पत्थर। ये जनाब वो वाले पत्थर जो हैं ये पड़े हैं, ठीक है। इसके ऊपर चलते हैं और ऊपर से जाकर मैं आपको ट्रेन के साथ चल के वो पत्थर दिखाता हूँ। आप ये जनाब आप देख लें कि ये कारकर्दगी है 1 महीने की। ये वाली ये जो पत्थर पड़ा हुआ है ना, ये उस गाड़ी पे आया जो मैंने शुरू में आपको एक गाड़ी दिखाई है। और इतना सा पत्थर है कि जैसे 10 गाड़ियाँ और आएंगी ना तो वो गैप फिल होगा। यहाँ पर जब ये पत्थर लाया गया तो हाथ से नीचे फेंक रहे थे। एक दोस्त ने कमेंट किया कि जब ये ब्रिज 1897 में, ये ब्रिज की उम्र 127 साल है, ये एक आफत की वजह से गिरा है, अदरवाइज़ शायद ये ना ही गिरता। 127 साल इसकी उम्र है। जब ये 1897 में बनाया गया तो जनाब वो साहब ने कमेंट किया था उस वक्त भी शायद कोई बेहतर जो टेक्नोलॉजी है वो इस्तेमाल होगी। आज ये सारे पत्थर जो हैं हाथों से यहाँ पर फेंके गए। तो ये टेक्नोलॉजी जो है 2026 में इस्तेमाल की गई, जो शायद उस वक्त भी नहीं थी। अच्छा, जो दूसरी कारकर्दगी है वो ये है, ये जो लगाए गए हैं वो आगे लिखा हुआ है जी खबरदार, आगे जाना मना है। ये कुछ दिन पहले, शायद हफ्ता पहले, 2 हफ्ते पहले, तो जो वज़ीर हैं रेलवे के, उन्होंने यहाँ पर एक विज़िट किया था। तो अभी तक 1 माह के अंदर कोई कागज़ी कार्रवाई पूरी हुई हो तो मुझे नहीं पता,
लेकिन काम यहाँ पर सिर्फ ये है कि ये जो चंद पत्थर यहाँ पर फेंके गए हैं ना, अब आप देख लें दूसरा काम कि जो पत्थर फेंके गए हैं इसको भी उठा के वहाँ पर एक बंदा ही लेके जाएगा। कैसे ले जाएंगे, क्या करेंगे इसको भी हाथों से उठा उठा के लेके जाएंगे ना। कौन सी कोई टेक्नोलॉजी है, कुछ है। जो एक माह की कारकर्दगी मैंने आपको बतानी थी वो ये है, इसके अलावा कोई कारकर्दगी इसकी नहीं है। अच्छा, मैं वैसे आपको बताऊं तो ये जो ट्रेन की पटड़ी है ना, इसकी हालत बड़ी अच्छी है, नई लाइन है। और यहाँ से जो गाड़ियाँ हैं फास्ट वो गुज़रती हैं, ख़ास तौर पर जो कराची के लिए निकलती हैं उसकी अच्छी स्पीड होती है, वो है यहाँ पर। इसकी जो ट्रेन की पटड़ी की ओवरऑल सूरत हाल है वो अच्छी है, बेहतरीन है। मगर अब ये इस वक्त बिल्कुल बंद है। और जो माड़ी है, मियाँ वाली एक्सप्रेस जो है, उसकी बड़े लंबे चक्कर हैं उसके, वो मेरे ख्याल में कुछ 6 घंटे लेट जो है ना अपनी मंजिल पे पहुंचती है इस ट्रैक के ख़राब होने की वजह से। तो ये जो बाकी ट्रैक बंद है और उसको दूसरी जगह से शिफ्ट किया गया है, इसका सारा जो नुकसानात है वो भी तो रेलवे को ही पड़ रहे हैं ना। तो ये जनाब मैंने आपको इसकी कारकर्दगी दिखाई है, तो आ जाए मज़ीद मैं आपको दिखाता हूँ। तो चलें जी, यहाँ पर आप देखते हैं कि इन्होंने यहाँ से पत्थर लगाकर इसका रास्ता बंद कर दिया है। यहाँ से ये हवा में मुअल्लक है, ये देखें, ये ब्रिज जो है ये हवा में मुअल्लक है। मैं आपको वैसे बता दूं कि ये ब्रिज के तकरीबन 120 दर है, 120 होल कह लें आप। अब उसको दर्रे कहा जाता है, दर कहा जाता है, दर कहते हैं रास्ते को। और ये आगे से भी सारा टूटा हुआ है, आपको आगे से इसकी लाइन जो है वो जिग-जैग नज़र आएगी। ये आगे से भी सारे का सारा टूटा हुआ है। और दूसरी बात मैं आपको बता दूं कि इसकी लोकेशन क्या है, किला सतार शाह के बिल्कुल दरमियान में है तकरीबन। वैसे अगर बात करेंगे तो पिंडी भट्टियाँ के पास है। और अगर आप सफ़र की बात करें तो मेरा घर शादरा में है, मैं शादरा से यहाँ पर पहुँचा हूँ तो 22 किलोमीटर का सफ़र किया है यहाँ तक आने के लिए, और 22 जाने के लिए तो तकरीबन 44 किलोमीटर का सफ़र किया है इसको कवर करने के लिए, ये जो वीडियो बनाने के लिए कह लें, ठीक है जी। अच्छा, दूसरी बात मैं आपको बता दूं कि अभी अभी यहाँ से मछेरे गए हैं और उन्होंने अच्छी खासी मछली पकड़ी हुई थी, लेकिन आपको पता है कि कोई बंदा शुक्र तो अदा करता नहीं है। तो जनाब अगर मछेरे मेरी बात सुन रहे हैं ना, तो वो यहाँ पर आ सकते हैं और अच्छी मछली पकड़ सकते हैं। उन्होंने तकरीबन 3-4 तोड़ों में ना मछली पकड़ी है। और इसकी मैं ये भी बात बता दूँ आपको कि उन्होंने हमसे रिक्वेस्ट की कि हमारी तस्वीर मत बनाइएगा, तो वो जो है ना फिर मामलात बढ़ जाते हैं, मसाइल बनते हैं, ये है वो है। वो कर रहे थे इसलिए उनको नहीं किया, वो बीच में इसके अंदर तैरते फिर रहे थे। उन्होंने यहाँ पर पट्टियाँ लगाई हैं, जो पट्टियाँ लगाने की बात वो समझते हैं जो मछलियाँ पकड़ते हैं। तो जनाब उन्होंने एक अच्छे सुबह के आए हुए थे अजानों के वक्त से, और अब तकरीबन कोई 8-9 बज रहे हैं, तो अब वो लोग वापस गए हैं। उन्होंने रिक्वेस्ट की थी कि आपने नहीं करना, तो इसलिए मैंने कोई भी जो उनकी वीडियो है वो नहीं बनाई। मैंने आपसे कहा था कि जब जब भी मैं यहाँ पर आऊँगा, इस ट्रैक पर आऊँगा, तो मुझे अपना गांव याद आएगा, गांव वाले याद आएंगे, मुझे अपना बचपन याद आएगा। तो मैंने उसकी बातें जो हैं वो छोटी मोटी आपसे शेयर करनी है, क्योंकि ये जो ट्रैक है ना ये मेरे बचपन की यादों से भरा हुआ है। तो मैं आपको एक छोटी सी बात शेयर करता हूँ कि हमारे गांव में ज़िंदगी बड़ी सादा थी, बड़ी सादा सी ज़िंदगी और बड़ी बेहतरीन ज़िंदगी। अब तो गांव भी बदल चुके हैं। मेरा एक कज़न मुझे अब याद आ रहा है, तो वो वहाँ पर रहता था। अब यकीन करेंगे कि वो ट्रेन की पटरी पे भी नहीं चलता था। हमारे गांव से एक सड़क गुजरती है, छोटी सी सड़क है, दाएं बाएं बहुत जगह कच्ची खाली है, वो कच्ची जगह पे चला करता था। तो उसे क्या, खुर्शीद ऊपर आ जा, बोलता नहीं नहीं वो ना इधर ख़तरा है, कोई बस आ जाएगी। जबकि पूरे दिन में 2 बसें हमारे गांव से गुजरती थी। वो वहाँ से ना गुजरता, डरता। तो आप देखें कि एक दिन काम करके खेतों से गांव की तरफ जा रहा है, घर की तरफ जा रहा है, कंधे पे कसी रखी हुई है जिसे कई कहते हैं पंजाबी में, वो रखी हुई है, और घर की तरफ जा रहा है और कच्चे पर है। पीछे से एक मोटरसाइकिल आती है जिसकी लाइट ख़राब है, उसको कुछ आगे से नज़र नहीं आ रहा, अंधेरी रात है, तो जनाब सर्दियों की रात है,
वो शायद पानी लगा के जा रहा था, तो पीछे से उसको हिट किया बहुत ज़ोर से। अब हिट किया तो वो शायद कसी जो है, वो कई जो है वही उसको लगी, आगे गिरा तो वो लगी, कैसे हुआ, वो वहाँ पर दुनिया से चला जाता है। बिल्कुल सादा सा बंदा, इतना सादा कि मैं आपकी उसकी बात बताऊँ, मेरे से उम्र में बड़े थे कि लाहौर में आए तो हम हमाम में नहा रहे थे, नहा के हमाम से मैं निकला हूँ, दूसरा कज़न निकला, तीसरा निकला, तो ये आखिर में गया, निकला लाल रंग हुआ हुआ। मैंने कहा यार खुर्शीद क्या हुआ है? बोलता है यार इतना आग जैसा गर्म पानी है, आप लोग कैसे नहा रहे हो? और मैंने कहा यार एक ठंडी टूटी थी एक गर्म थी, आप दोनों ने वो मिक्स नहीं की बीच में? बोलता है नहीं नहीं, उसके ऊपर टूटी एक है, मैंने ऐसे ऊपर हाथ लगाया, खोली है तो वो खुल गई है, वो भर गया। यार वो तो इतना गर्म पानी था ना, मैं उससे बड़ी मुश्किल आया हूँ। आप यकीन करें वो आग जैसा पानी था। आपको पता है हम में हर वक्त पानी आग जला करती थी, अब तो वो सिस्टम ख़त्म हो गया। तो मैंने उससे पूछा यार तू कैसे नहाया इतने आग जैसे पानी से? बोलता है मैंने पानी खोल के ना, तो ऐसे ऐसे मैं 2-3 बार करके ना ऐसे झटका देता सर पे, थोड़ा सा पानी लग जाता था, तो उससे मैं वो ना साबुन वाबन लगा के नहाया। इतना सादा आदमी, तो कैसा वो गाँव होगा, कितना वो सादा लोग होंगे, कितनी वो सादी ज़िंदगी होगी जो कि ख़त्म हो गई है। अब ये शहर हैं, शहर गाड़ियों की पूं पां शोर शराबा, बस ज़िंदगी जो है ना बेकार हो गई। अब मैं यहाँ पे खड़ा हूँ ना तो मुझे कुछ सुकून महसूस हो रहा है, हालांकि गर्मी है, हबस है, लेकिन फिर भी ये अच्छा लग रहा है उस शहर से। और वहाँ पर जाते मुझे डर डर लगता है, जितने शहर चालाक हो गए हैं, शहर पहले ही चालाक होते थे तो, लेकिन वो बातें अब बहुत पीछे रह गई हैं। लेकिन गाँव जो है ना मेरा, वो मुझे अब बहुत याद आता है। मैं कभी जाऊँगा तो आपको फिर ज़रूर दिखाऊँगा। फिर किसी और वीडियो में आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।
है।